चैनल से खालिद मंसूर आपको सलाम अर्ज़ करता है। अभी हम अमरेला आबशार की तरफ जा रहे हैं। आपको थोड़े रास्ते में क्लिप्स बताएंगे, मज़ा आएगा बहुत ज़बरदस्त। अभी हम आगे चलते हैं तो फिर साथ साथ आपको हम व्यू भी दिखाते जाएंगे।
वालेकुम। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आज का व्लॉग बहुत ज़बरदस्त होने वाला है और अम्ब्रेला वाटरफॉल एब्सोल्युटली वंडरफुल। मतलब है कि इतनी खूबसूरती है कि ऐसे लगता है जैसे कि हॉलीवुड की मूवी में आप कोई चीज़ सीन देख रहे हैं। ये हॉलीवुड मूवी के सीन से कम नहीं है, वो तो बनाया गया होता है, लेकिन ये एक नेचुरल है, वाटरफॉल है। तो हर उठाएँ तो समझ नहीं आती कि कहाँ तक देखें। और ज़बरदस्त